सर्दी खांसी भाग जाएगी। घर पे ही इनको कैसे ठीक करना है वो देखो। सबसे पहले शहद और गर्म पानी। 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच शहद मिलाओ और आराम से घूंट घूंट पी लो। ये गले को आराम देगा और खांसी कम करेगा। अब अदरक वाली चाय। थोड़ा सा अदरक पानी में उबाल लो, नींबू डालो और पी जाओ। अदरक में जो गुण होते हैं वो गले की खराश कम करने में मदद करते हैं। आखिर में भाप लो। पानी उबालो, उसे एक कटोरे में डालो और भाप अंदर लो। इससे नाक खुल जाएगी और सांस लेने में आराम मिलेगा। याद रखो, ये सिर्फ कुछ नुस्खे हैं जो आपको अच्छा महसूस कराने में मदद करेंगे। अगर तकलीफ ज्यादा हो तो डॉक्टर के पास जरूर जाना। सेहतमंद रहो, खुश रहो।